अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कब्र का मजाक बनाने वाले दो लड़कों के साथ क्या हुआ। यह वाकया दरअसल कुछ यूं है कि दो दोस्तों ने अपने दीगर दोस्तों के साथ मिलकर एक खास कब्र तैयार करवाई ताकि देख सकें कि इसके अंदर क्या होता है। बस यही वजह थी कि दो दोस्त अपना मोबाइल, लैपटॉप, एक छोटा स्पीकर लेकर कब्र में दाखिल हो गए। ऊपर से इसके एक दरवाज़ा लगाया गया था जिसे ताला लगाकर बंद कर दिया गया और ऊपर एक नॉर्मल सी कब्र की तरह मिट्टी डाल दी गई। इसके बाद दोनों दोस्त अंदर डांस करते तो कभी कब्र में एक दूसरे का मजाक उड़ाते। यही नहीं, इन दोनों ने अपने लिए जो खास कब्र तैयार करवाई थी, इसमें एक कैमरा, बिजली का सेवर यानी कि बल्ब, छोटा स्टैंड वाला पंखा लगा रखा था, मगर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। थोड़ी ही देर बाद जब दोस्त इन्हें दफनाकर अपने घर गए तो कुदरत की तरफ से तेज हवा चलने लगी और शदीद बारिश होने लगी, जिसकी वजह से ये कभी बच्चों की तरह घुटनों के बल इधर जाते तो कभी उधर जाते। ये कब्र में इसलिए भागते रहे क्योंकि इसमें पानी भर रहा था तो उनका सांस लेना मुश्किल हो रहा था। इतने में साथी दोस्तों को भी इनका ख्याल आ गया और वो इन्हें निकालने में मसरूफ हो गए, पर इतनी देर हो गई कि ये बेहोश हो गए। आखिरकार इन्हें निकालने के बाद अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां एक दोस्त तो बिस्तर पर आ गया और दूसरा हमेशा के लिए व्हील चेयर पर आ गया। इसीलिए कहा जाता है कि कुदरत के मामलात में कभी दखल अंदाजी ना करें। बेशक मेरा अल्लाह हर चीज़ पर कादर है और ये बारिश भी इन लड़कों को सबक सिखाने के लिए ही की हो। तो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि बर वक्त आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और कमेंट्स में हमें अपनी राय के बारे में आगाह करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।